हम जा रहे हैं महाकालेश्वर मंदिर, वहाँ हमारा रूम है और यहाँ है महाकालेश्वर जी। चलो ये बिट्टू अपने घर के लिए मन्नत मांगता हुआ अपना घर बना रहा है। वहीं चलते आप लोग आएंगे पहले। हाँ क्या कुछ है नहीं ना। क्यों सेट कलाओ कि भाई गोत्र क्या होता है? भगवान परिवार वालों की गोली में